तो ये है सोनी XAV1500 2D का स्टीरियो विद टच स्क्रीन। इसके फंक्शन मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले इसमें रेडियो है, और यहाँ पे तो रेडियो सिग्नल है नहीं तो चलेगा नहीं। दूसरे नंबर पे इसका ब्लूटूथ BT ऑडियो, और ब्लूटूथ के थ्रू इसमें आप सॉन्ग्स के साथ में कॉल भी कर सकते हो, कॉल रिसीव कर सकते हो। और वो है यहाँ पे इसमें आएगा कॉल रजिस्टर, आएगा रिसेंट कॉल हिस्ट्री आएगी, और यहीं से फ़ोन बुक भी एक्सेस हो जाएगा, और साथ ही साथ यहीं से डायलर भी आ जाएगा, जिससे कि यहीं से नया नंबर डायल कर सकते हैं हम। और उसके बाद है USB ड्राइव का। फ़िलहाल तो USB लगी नहीं है, जो कि यहाँ पे लगेगी, अभी लगाई नहीं है मैंने। और उसके बाद आता है ऑक्स, वो भी मैंने यूज़ नहीं किया है, ज़रूरत ही नहीं पड़ी ब्लूटूथ की वजह से। फिर आता है रियर कैमरा। अगर रियर कैमरा इंस्टॉल हो तो आप ऐसे भी इसे ऑन कर सकते हो बिना रिवर्स गियर डाले। उसके बाद लास्ट में आता है सेटिंग। सेटिंग में सबसे पहले नंबर पर जनरल आएगा। जनरल में आएगा लैंग्वेज, डेमो, डेट। डेमो जो है इसका, जो इसके फीचर्स हैं, अगर आप इसे ऑन करेंगे तो जब म्यूज़िक प्ले हो रहा होगा तो ऑटोमेटिक इसका डेमो चालू हो जाएगा। जो भी इसके फीचर है वो शो करेगा इसमें। डेमो के बाद आता है टाइम एंड डेट। बीप जो है इसकी, जो इसका टच का बीप होता है वो ऑन ऑफ करने के लिए है। फिर उसके बाद आता है रियर कैमरा। अब रियर कैमरास में क्या होता है कि बहुत से रियर कैमरा मिरर इमेज दिखाते हैं, मतलब जो भी लिखा हुआ होता है वो उल्टा दिखेगा आपको, तो उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं रिवर्स या नॉर्मल में। उसके बाद आता है स्टीयरिंग कंट्रोल्स। स्टीयरिंग कंट्रोल्स प्रीसेट जो पहले से सेट है वो आएंगे, और कस्टम में आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं कौन सा स्विच किस लिए यूज़ होना है। उसके बाद आएगा फैक्ट्री रीसेट, फर्मवेयर वर्जन और लाइसेंस। उसके बाद आएगा साउंड सेटिंग। साउंड सेटिंग में एक्स्ट्रा बेस का ऑप्शन आएगा, इसे ऑफ रख सकते हैं, 1 और 2 का ऑप्शन आएगा। उसके बाद आएगा इक्वलाइज़र। ये है अपना 10 बैंड इक्वलाइज़र है, और ये है सबवूफर के लिए। सबवूफर का लेवल कितना रखना है, तो अभी तो सबवूफर लगाया नहीं है इसलिए ऑफ ही रखा है। इसके बाद आएगा बैलेंस एंड फेडर। अब इसमें क्या है कि आपको कौन सा स्पीकर चलाना है, फ्रंट राइट, रियर लेफ्ट और फ्रंट लेफ्ट। इसके बाद आता है क्रॉसओवर की सेटिंग। क्रॉसओवर में क्या होता है कि जब भी अपन कंपोनेंट स्पीकर्स लगाते हैं तो वो तीन पीस में आते हैं। एक तो स्पीकर आएगा, एक ट्विटर आएगा और एक क्रॉसओवर आएगा, तो उसकी जो भी फ्रीक्वेंसी सेट करना हो उसके लिए ये सेटिंग। उसके बाद आता है DSO, यानी डायनामिक स्टेज ऑर्गेनाइज़र। किस टाइप की फ्रीक्वेंसी हमें चाहिए, लो, मिडल या हाई। उसके बाद आता है फ़ोन कॉल साउंड। फ़ोन कॉल का साउंड आपको किस स्पीकर में चाहिए, फ्रंट में चाहिए या रियर में चाहिए। अब मुझे तो फ्रंट में ही चाहिए, इसलिए मैंने फ्रंट में रखा है। साउंड सेटिंग में इतना ही है। अब आता है विजुअल में सबसे पहले वॉलपेपर। इसमें दिए हैं 1 2 3 4 5 वॉलपेपर प्रीसेट दिए हैं, इसमें से कोई सा भी अपन सेलेक्ट कर सकते हैं। और एक और चीज़, इसमें अगर आपके USB ड्राइव में कोई फ़ोटो है जिसे आप वॉलपेपर सेट करना चाहते हैं इसमें, वो इस पर USB ड्राइव के थ्रू इंपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद आता है डिमर फॉर मॉनिटर। ओके, तो ये बहुत ज़रूरी है। इसमें क्या होता है, जब भी अपन नाइट में ड्राइव कर रहे होते हैं तो अपने आँख पे काफ़ी चमकता है, तो इसके लिए क्या है, इसे मैंने भी ऑटो पे सेलेक्ट किया है। ऑटो पे ये टाइम से नहीं होगा। इसमें क्या है कि जो इल्यूमिनेशन वाली जो लीड है वो इसमें कनेक्ट है, और जब भी जैसे भी मैं लाइट ऑन करूँगा तो ये डिम हो जाएगा, लाइट ऑफ करूँगा तो फिर से तेज़ हो जाएगा इसका ब्राइटनेस। इसके बाद आता है इल्यूमिनेशन लेवल ऑन मॉनिटर। अब ये है इसका जो होम स्विच है, इसका इल्यूमिनेशन है। इसको ऑफ करूँगा तो ये बंद हो जाएगा। अब 1 2 3 एंड 4। इसके बाद आता है टच स्क्रीन एडजस्ट। अगर टच स्क्रीन में कोई दिक्कत नहीं आ रही हो, टच सही से काम नहीं कर रहा हो, तो आप यहाँ से इसे चेक कर सकते हैं सही से काम कर रहा है या नहीं। सेटिंग में तो और है ब्लूटूथ। अब ब्लूटूथ में क्या होगा इसके कि अगर आपने कोई फ़ोन कनेक्ट किया है, वो करके रखा है, चलो उसे डिस्कनेक्ट भी कर दिया, और कोई दूसरा फ़ोन कनेक्ट करना चाह रहे हैं तो वो कनेक्ट नहीं होगा।
वो कनेक्ट नहीं होगा, क्योंकि इसमें एक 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 अगर ब्लूटूथ डिवाइस सेट हो गया है तो दूसरा वो कनेक्ट नहीं करेगा जब तक उसे आप रिसेट ना करो। तो उसे रिसेट करने के लिए यहाँ से जाना पड़ेगा। ओके, अब इसमें और देता हूँ। जो इसका ये वाला नॉब है, वॉल्यूम नॉब, इसमें भी कुछ फंक्शंस है। जैसे आप इसे प्रेस करेंगे तो कुछ ये मेन्यू आएगा। इसमें आप सेलेक्ट कर सकते हैं ऑक्स, रेडियो, ब्लूटूथ ऑडियो, सोर्स ऑफ। और ये जो चीज़ है ये इसे ऑफ करने के लिए है, इसे स्टीरियो ऑफ हो जाएगा। इसे वापस ऑन करना तो होम बटन प्रेस कर सकते हैं। इसके बाद ये आता है मॉनिटर ऑफ के लिए। कई बार होता है कि अपन लंबी लंबी जर्नी करते हैं तो मॉनिटर ऑन रहता है, और सभी लोग सोचते हैं कि इसे ऑफ कैसे करें। तो सिर्फ मॉनिटर ऑफ करने के लिए इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आता है एक्स्ट्रा बेस और इक्वलाइजर। इसके बाद मैं आपको इसका साउंड सुना देता हूँ, साउंड कैसा है। इसका साउंड तो आपने सुन ही लिया होगा। और कितनी बार हम सोचते हैं या एंड्रॉयड स्टीरियो लगवाएं या कोई ब्रांडेड लगवाएं, सोनी, पायोनियर। तो मेरा मेरा तो यही कहना रहेगा कि आप सोनी या पायोनियर में ही जाएं, क्योंकि एंड्रॉयड में साउंड तो आपको ठीक ठाक मिल जाएगा, बट ऐसा क्रिस्प साउंड नहीं मिलेगा उसमें। और जैसे अगर हम कंपोनेंट स्पीकर लगाते हैं तो एंड्रॉयड स्टीरियो में तो आपको एम्पलीफायर लगाना ही लगाना पड़ेगा। और जो ये जो भी ब्रांडेड स्टीरियो आते हैं, सोनी हो गया, पायनियर हो गया, कैनोड हो गया, जेवीसी हो गया, इनमें आप कोई भी लें तो इनका आउटपुट जो है पर चैनल अच्छा आउटपुट होता है। कम से कम 45 टू 50 टू 55 तक भी होता है आउटपुट। तो कंपोनेंट स्पीकर्स के लिए एम्पलीफायर की ज़रूरत नहीं होती, काफ़ी अच्छा साउंड में निकाल देते हैं। और इसमें एक और फीचर है वेब लिंक का। तो अभी तो नहीं कर रहा हूँ उसका वीडियो में अपलोड। इसका वीडियो भी जल्दी बना दूंगा मैं। तो आज के लिए बस इतना ही।